हेलो फ्रेंड्स, ओडिया स्मार्ट टेक यूट्यूब चैनल को आपको बहुत स्वागत। आज आम जाना निज मोबाइल फोन रे निज नाम एक रिंगटोन किपर तैयार कर सही रिंगटोन किपर निज मोबाइल फोन रिंगटोन रूपे सेट कर। तो फ्रेंड्स, यह केवल निज मोबाइल फोन रे ताहा नुहे, आपन चाहिए आपन लैपटॉप, डेस्कटॉप किंबा टैबलेट माध्यम निज नाम रिंगटोन तैयार कर सही रिंगटोन को निज मोबाइल फोन रिंगटोन रूपे सेट कर। तो ताहा किपर करिवे वीडियो जानबे। तो वीडियो स्टार्ट करिया पूर्व मु आपन मानक जणे दाउ चाहे मु जगन्नाथ आपन देखसंती ओडिया स्मार्ट टेक यूट्यूब चैनल को आपन मान जदि आम चैनल को एबे जाय सब्सक्राइब करनांती तबे सब्सक्राइब करनंतु एवं पाखे दिया बेल आइकन को प्रेस करी ऑल नोटिफिकेशन ऑप्शन सिलेक्ट करनंतु जहा पर आमे आगो जो वीडियो अपलोड करबु तार नोटिफिकेशन आपन मिल परिबो। तो बिना टाइम वेस्ट कर चांते वीडियो स्टार्ट करिया, लेट्स गो। तो फ्रेंड्स, आपण माने समस्त मोबाइल फोन यूज करथिबे। जदि मोबाइल फोन यूज करछंती ताले आपण एही परी निज मोबाइल फोन रे निज नाम रे एक रिंगटोन तैयार कर परिबे एवं सही रिंगटोन को निज मोबाइल फोन रिंगटोन रूपे सेट कर परिबे। तो फ्रेंड्स, मु आज आपण मानक जणाइ देबी निज मोबाइल फोन रे निज नाम रे एक रिंगटोन किपर तैयार कर परिबे एवं सही रिंगटोन किपर निज मोबाइल फोन रिंगटोन रूपे सेट कर परिबे। तो आपण चाहिले आपण को लैपटॉप, डेस्कटॉप किंबा टैबलेट माध्यम रे सेम प्रोसेस अनुसार निज नाम रिंगटोन तैयार कर परिबे एवं सही रिंगटोन को निज मोबाइल फोन रिंगटोन रूपे सेट कर परिबे। तो आपण को निज मोबाइल फोन रे निज नाम रे एक रिंगटोन तैयार करिया पहिले आपण कोन करिवे ना आपण को मोबाइल फोन जे कोन से एक ब्राउज़र को ओपन कर नेबे। तो मो पाखरे क्रोम ब्राउज़र अछि, तेन कर मु क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर नउची। क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर सेले परे गूगल रे एंटर कर नउची। तो आपण पाखे जे कोन से एक ब्राउज़र अछि ओपन कर नेबे एवं गूगल एंटर कर नेबे एवं गूगल सर्च बार रे टाइप कर नेबे bestweb.in। तो मु टाइप कर नउची bestweb.in। bestweb.in टाइप कर सारे परे सर्च कर नेबे। सर्च करिया परे सर्वप्रथम जो वेबसाइट टी आपण देखै पाउछंती सेही वेबसाइट ऊपर क्लिक कर नेबे। क्लिक कर सारे परे आपण एही परी एक पेज देखै पाइबे। तो एठारे आपण सिंपल भाबे तळकु स्क्रॉल कर जिवे एवं एठारे एक ऑप्शन देखै पाइबे योर नेम रिंगटोन। तो तारि ऊपर क्लिक कर नेबे। क्लिक कर सारे परे आपण एही परी एक पेज देखिया पई पाइबे। तो एही वेबसाइट माध्यम रे आपण दुईटी लैंग्वेज रो रिंगटोन तैयार कर परबे, हिंदी, इंग्लिश। एही दुईटी लैंग्वेज रे चाहिले आपण मेसेज पाई किबा कॉल पाई निज नाम रिंगटोन तैयार कर परबे। तो फ्रेंड्स, आज मु आपण मान जणे देबी हिंदी रिंगटोन विषय रे। तो हिंदी लैंग्वेज रे निज नाम रिंगटोन तैयार करिया पहिले एठारे आपण दुई प्रकार रिंगटोन तैयार कर परबे। तो एग्जांपल माध्यम मु आपण मान जणे देउची। तो मु जदि मो निज नाम रिंगटोन तैयार करे ते मोर एक फ्रेंड रहिछि प्रदीप, से जदि मते कॉल करे तेबे मो रिंगटोन रे केवल मो ना रिंग हेबो। अन्य प्रकार रिंगटोन मो फ्रेंड प्रदीप से जदि मते कॉल करे तेबे मोर रिंगटोन मो ना रिंग हेबा सो प्रदीप कॉल करछि बोली एही पर रिंग हेबो एवं मु जानि पारि प्रदीप मते कॉल करछि बोली। तो एही पर दुई प्रकार रिंगटोन तैयार कर परिबे। तो निज नाम रिंगटोन तैयार करै पहिले आपण कोन करिवे ना आपण हिंदी रिंगटोन ऑप्शन रे क्लिक कर नेबे। क्लिक करिया पर आपण एही परी एक पेज देखै पाइबे। तो योर नेम एठारे आपण को ना टाइप कर देबे। तो मो ना जगन्नाथ, तेन करी मु जगन्नाथ टाइप कर दउची। टाइप कर सारे पे ता तळକୁ सिलेक्ट म्यूजिक। तो आपण को एठारे 6 टी इंस्ट्रूमेंटल एवं म्यूजिक दिया जाइतिबो। तो आपण को चॉइस अनुसार सिलेक्ट कर नेबे। तो मु सिलेक्ट कर नउची। सिलेक्ट कर सारे पर क्लिक हियर ऊपर क्लिक कर नेबे। क्लिक कर सारे पर आपण एही पर एक पेज देखै पाइबे। तो एठारे आपण को रिंगटोन संपूर्ण रूपे तयारी हेतिबो। आपण डाउनलोड करे पय चाहतले 3 डॉट ऊपर क्लिक करी डाउनलोड कर परिबे एवं प्ले करी मध्ये सुनि परिबे। तो मो रिंगटोन मु प्ले करी सुनि दउची। जगन्नाथ, आपके प्रियजन ने मुझे आपको याद किया है, कृपया अपना फोन उठाइए। तो एही पर निज रिंगटोन प्ले करी सुनि परिबे। और एठारे आपण 22 सेकंड रो रिंगटोन निज नाम रे तैयार करि परिबे। तो सही रिंगटोन को आपण को रिंगटोन डाउनलोड करे पय चाहतले 3 डॉट ऊपर क्लिक करबे, डाउनलोड ऑप्शन देखै दबो एवं डाउनलोड ऊपर क्लिक करले आपण को रिंगटोन डाउनलोड हे जिवो। तो मु ऑलरेडी डाउनलोड कर नैछि, तेन करी मु कैंसिल कर नउछि। अन्य प्रकार रिंगटोन तैयार करिया पय हेले आपण कोन करबे सिंपल बैक कर जिवे, आउ थर बैक कर जिवे एवं सेकंड ऑप्शन रे देखंतु रहिछि हिंदी रिंगटोन विथ कलर नेम। तो ताहारी ऊपर क्लिक कर नेबे। क्लिक करिया परे आपण एही परी एक पेज देखै पाइबे। तो सर्वप्रथम आपण को ना टाइप कर देबे योर नेम, मोना जगन्नाथ, तेन करी मु जगन्नाथ टाइप कर दउची। ता तळକୁ कलर नेम अर्थात एठारे आपण जदि चाहउछथि आपण को बापा को ना किबा मां को ना
कि आपण फ्रेंड्स को नाम रे रिंगटोन तैयार करिया पई तो तांको नाटा टाइप कर दियंतु। तो मु मम्मी नाम रिंगटोन तैयार करिया पई चाहूची तेणुकर मु मम्मी टाइप कर दउची। टाइप कर सारे पे सिलेक्ट करने म्यूजिक को सिलेक्ट कर सारे पर क्लिक योर ऊपर क्लिक करने एवं रिंगटोन संपूर्ण रूपे तैयार होईची। मु प्ले करी मो रिंगटोन को सुनाई दउची। तो एहीपरि आपण निज नाम रिंगटोन तैयार करि परिबे एवं निज मोबाइल फोन रो रिंगटोन रूपे सेट करि परिबे। तो आशा करछि वीडियोटी पसंद लागिथिबो। जदि वीडियोटी पसंद लागछि त सुनिश्चित लाइक टे करिवे। जदि आपण माने हम चैनल को एबे जाय सब्सक्राइब करनांते भी सब्सक्राइब करनंतु एवं पाखर थिया बेल आइकन प्रेस करी ऑल नोटिफिकेशन ऑप्शन सिलेक्ट करनंतु। आपण मान जदि मते फेसबुक इंस्टाग्राम किबा ट्विटर रे फॉलो करनांती तबे डिस्क्रिप्शन लिंक अछि जाय कि फॉलो करनंतु। काहे कि ना मु सेटा अनेक समय एक्टिव रहि थाए। जो डिस्क्रिप्शन लिंक अछि जाय कि फॉलो करनंतु। आपण जदि मते किछि कमेंट माध्यम रे जणिया चाहउछंती ताने कमेंट बॉक्स रे कमेंट करंतु। तो फ्रेंड्स आपण मु डिस्क्रिप्शन लिंक देछि तो आपण सेही डिस्क्रिप्शन लिंक रे जाई आपण निज नाम रिंगटोन तैयार करि परिबे। तो पुणी देखाबो नेक्स्ट वीडियो सेते बेले मते विदाई दियंतु। जय हिंद, वंदे मातरम।